अगर कोई व्यक्ति छींकता है तो क्या होता है? छींकने से तो वैसे हमारे जो लंग्स वो साफ़ होते हैं, लंग्स में अगर कोई बैक्टीरिया रहता है वो साफ़ हो जाता है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति बरसात से भीगा हुआ है और पूरी शरीर की अपनी जान लगा दे और छींक दे तो क्या होगा? गाइस, ज़्यादा होता कुछ नहीं है। हमारे जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं, लंग्स के पास जो हड्डियाँ रहती हैं उसमें थोड़ा क्रैक आ जाता है। तो वीडियो का मेन कंटेंट यही था गाइस कि हमें कभी भी छींका तो हमें आराम से छींकना, ज़्यादा ताकत नहीं लगाना चाहिए छींक में। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट सबको ज़रूर करके जाना, और कुछ खराबी हो तो ज़रूर करके जाना कमेंट। अपडेट्स अगर कुछ आपको चाहिए हो तो। जैसा कि देखा कि जो हमारी वेंस रहती हैं चेस्ट के पास ही वो ब्रेक हो जाती हैं। और अगर और वीडियो चाहिए तो लाइक कमेंट सबको जरूर करके जाएँ। जय हिंद, जय भारत।